तो हेलो गाइस, कैसे हो हमारी एक छोटी सी न्यू वीडियो में। तो भाई मैं उम्मीद करता हूँ भाई आप सभी अच्छे हो गए। तो भाई मैं भी एकदम बिल्कुल बढ़िया हूँ। और भाई ये ब्लॉग होने वाला है भाई जैनपुर का। भाई मैं जैनपुर अड्डे पे खड़ा हूँ फ़िलहाल। और भाई देखो मैं आपको ट्रैक्टर स्टार्ट करके दिखाता हूँ एक बार आपको। देखो ये देखो ट्रैक्टर स्टार्ट करता हूँ। भाई पीछे को रहता हूँ। सामने का नज़ारा देखो भाई एक बार आप।